वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑन FAQ सीरीज। दोस्तों, आपके द्वारा जो मुझे कुछ कॉमन क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस क्वेश्चन के आंसर मैं इस वीडियो के थ्रू देने की कोशिश करता हूं। तो इसके लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। आप देख रहे हैं टैकी प्रशांत। तो चलिए देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है फ्रॉम शिवराज सिंह। उसका क्वेश्चन ये है कि iCloud को हम फ्री में कैसे अपग्रेड कर सकते हैं 50 GB प्लान के अंदर। जनरली आपको पता ही होगा कि जो iCloud का जो प्लान होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वो 5 GB फ्री प्लान होता है, लेकिन आपको जब वो स्पेस बढ़ जाती है तो आप उसे अपग्रेड करवा सकते हैं 50 GB प्लान में, उससे भी बड़े प्लान के अंदर। तो वो जो होता है वो पेड होता है। और ये अब आज तक मेरे ध्यान में ऐसा नहीं है कोई ऐसा फ्री मेथड, या तो फिर ऐसा होता है कि फ्री में हम उसे 50 GB में अपग्रेड कर सकते हैं। अगर आप व्यूवर्स को पता होगा कोई ऐसी ट्रिक्स या तो फिर टिप्स वगैरह तो मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं उसे स्टडी करूंगा। लेकिन ऑफिशियली तो ऐसी कोई मेथड नहीं है जिसे हम उसे फ्री में अपग्रेड कर सकते हैं। जी हाँ, एज ए पेड तो आप कर सकते हैं, अपना डेबिट कार्ड वगैरह एप्पल के ID के अंदर कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और बाद में अपनी जो क्लाउड स्टोरेज है उसे अपग्रेड करवा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है फ्रॉम मोहम्मद यूसुफ। उसका क्वेश्चन ये है कि अगर हम अपने आईफोन को बैकअप करें तो उसके बाद उसमें जो एप्लीकेशंस, फोटोज़, वीडियोस होता है वो सब क्या डिलीट हो जाता है कि नहीं। तो जनरली ये डिपेंड है। फॉर एग्जांपल, जब आपने अपने आईफोन को अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करने के बाद जो आईट्यून्स के थ्रू, आईट्यून्स नहीं, लेकिन जो मैंने एक वीडियो भी बनाया था उसमें फ़ोटो और वीडियो कैसे दूसरी एक एप्पल की एप्लीकेशन होती है मैक में, उसके थ्रू बैकअप लेते हैं, तो उसमें एक ऑप्शन होता है कि डिलीट। तो उस टाइम पे अगर आपने वो सिलेक्ट कर दिया तो फ़ोन में से डिलीट हो जाएगा और आपके मैक के अंदर उसका बैकअप हो जाएगा। लेकिन आप जब भी जनरल एज ए iCloud बैकअप या तो फिर iTunes के थ्रू जब बैकअप लेते हैं तो उस टाइम पे जनरली ये आपके फ़ोन के अंदर जो डेटा होता है वो डिलीट नहीं होता, क्योंकि जनरली होता क्या है कि वो एक आपके आईफोन की एग्जैक्ट बैकअप का एक पैकेज तैयार करके अपने कंप्यूटर में वो रख देता है वाया iTunes, अगर आपने वो बैकअप लिया है, और अपने फ़ोन में से वो डिलीट नहीं करता अगर आप स्पेसिफिकली डिलीट नहीं करते हैं तो। यानी आपके फ़ोन के अंदर जो एप्लीकेशंस होती है, फ़ोन के अंदर सारे जो डेटास वगैरह जो होते हैं, फोटोज़, वीडियोस वगैरह, उसका एक एग्जैक्ट एक कॉपी बन जाती है। और बाय एक्सीडेंटली अगर कोई भी रीज़न से आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है या तो फिर आप कोई फ़ोन चेंज करते हैं तो एग्जैक्टली उसमें क्या होता है कि जब भी फ़ोन ख़राब हो जाता है और रिपेयर होकर आया तो बाद में वही बैकअप में से आप फिर से उसे रिस्टोर कर सकते हैं। जनरली यही पर्पस होता है iTunes के थ्रू जब हम बैकअप वगैरह लेते हैं। अगर आप कोई दूसरी मेथड से बैकअप लेते हैं तो उसमें कुछ सेटिंग अगर ऐसा होता है कि बैकअप के बाद आपके फ़ोन में से डेटा आपको डिलीट कर देना है तो उस टाइम पे शायद डिलीट हो जाएगा। तो आप iTunes के सिवा कोई अलग सॉफ्टवेयर वगैरह यूज़ करते हैं बैकअप लेने के लिए तो आप ध्यान में रखिए और वो आप मेथड से आप उसे बैकअप मत लीजिए, क्योंकि या तो फिर अगर लेते हैं तो उस टाइम पे वहाँ पे वो ऑप्शन चूज़ कर देते हैं कि डिलीट आफ्टर बैकअप, तो आपके आईफोन में से वो सारे डेटा डिलीट हो जाएंगे और बाद में जहाँ पे आपने बैकअप रखा है वहाँ पे एक कॉपी रहेगी। तो ये बैकअप लेते टाइम पे आपको ये ध्यान में रखना है कि आप कौन सी मेथड से बैकअप ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है फ्रॉम देवेंद्र। उसका क्वेश्चन ये है कि उसके फ़ोन का जो मॉडल है ये 1453 कोई भी मॉडल है, उसको उसने रिस्टोर किया तो 2 स्टेप के बाद वो आगे नहीं बढ़ रहा, यानी जो फ़ोन है वो बाद में रिस्टार्ट नहीं हो पा रहा। तो ये सिचुएशन में क्या करना चाहिए? तो अब एक ही सॉल्यूशन है, क्योंकि जब हम ओवर द एयर अपडेट लेते हैं वाईफाई के थ्रू और बाद में उसमें अपडेट अप्लाई करते हैं या तो फिर हम मैन्युअली उसे फैक्ट्री रीसेट वगैरह करने की कोशिश करते हैं, तो उस टाइम पे अगर ये फ़ोन हैंग हो जाता है 2 स्टेप के बाद आगे प्रोग्रेस ही नहीं होता प्रोग्रेस बार, तो ये सिचुएशन में आपके पास एक सॉल्यूशन ये है कि आप अपने जो कंप्यूटर है विंडोज़ या तो फिर मैक कंप्यूटर उसमें iTunes आप डाउनलोड कर लीजिए और बाद में अपने आईफोन को एप्पल का ओरिजिनल केबल के थ्रू आप कनेक्ट कीजिए वाया USB और बाद में iTunes के थ्रू उसे रिस्टोर करने की कोशिश कीजिए। तो जनरली iTunes के थ्रू जब आप रिस्टोर करते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि वहाँ से ये रिस्टोर हो जाएगा। और अगर कुछ ऐसा सीरियस इश्यू है कुछ सेंसर के रिलेटेड वगैरह तो शायद iTunes के थ्रू जब आप रिस्टोर करते हैं तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो मैंने एक वीडियो भी बनाया है कि कैसे iTunes के थ्रू आप अपने आईफोन या तो फिर आईपैड को रिस्टोर कर सकते हैं। तो आप वो वीडियो देख सकते हैं और आपको पता चल जाएगा कि कैसे वो रिस्टोर होता है। और उसके लिए आपको जनरली इंटरनेट के कनेक्शन की भी ज़रूरत होती है, क्योंकि जब आप कनेक्ट करते हैं तो उस टाइम पे आपके फ़ोन का जो मॉडल है उसके हिसाब से जो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर होता है वो पैकेज डाउनलोड होता है और बाद में रिस्टोर की प्रोसेस शुरू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है फ्रॉम सागर। उसका क्वेश्चन ये है कि हाउ टू मेक व्हाट्सअप एंड फोटो लॉक।
तो जनरली एप्पल के थ्रू कोई ऐसी ऑफिशियल एप्लीकेशन दी गई है वो तो मुझे पता है कि ऐसी कोई एप्लीकेशन नहीं है कि जिसके थ्रू आप व्हाट्सअप को भी लॉक कर सके। और फोटोज़ गैलरी जनरली ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है कि लॉक करने की, तो ऐसी कोई एप्पल के थ्रू ऑफिशियल एप्लीकेशन नहीं है, यानी इनबिल्ट iOS में तो कोई ऐसा सेटिंग नहीं है कि जिसे आप उसे लॉक कर सके। हाँ, लेकिन आप अगर चाहे तो थर्ड पार्टी ऐसी एप्लीकेशन आती है जिसके अंदर आप सिर्फ फोटो लॉक कर सकते हैं। व्हाट्सअप का तो लॉक नहीं हो सकता क्योंकि वो तो एप्लीकेशन के ऊपर एक लेयर होना होता है और एप्पल के अंदर अभी वो परमिसिबल नहीं है। लेकिन कुछ ऐसी फोटो लॉकर एप्लीकेशन होती है। जनरली क्या होता है उसके अंदर कि आपके फोटो गैलरी से सारे फोटो आपको चूज़ करके वो एप्लीकेशन में डाल देने हैं और वो एप्लीकेशन लॉक बेस्ड होती है। जब भी वो चालू होती है तो एप्लीकेशन के अंदर पासवर्ड पूछा जाता है, आप पासवर्ड डालते हैं, बाद में ही आप अंदर के सारे फोटोज़ वीडियोज़ देख सकते हैं। और जैसे ही आपने अपने फोटो गैलरी में से फोटो वो एप्लीकेशन के अंदर डाल दिया, बाद में फोटो गैलरी में से उसे डिलीट कर दीजिए, तो वो सारे जो फोटो है वो पर्टिकुलर जो फोटो लॉकर एप्लीकेशन होती है उसमें से आपको मिल जाएगा। लेकिन अब मैंने आज तक कोई ऐसी एप्लीकेशन स्पेशली अपने फ़ोन में यूज़ नहीं की है। अगर आप कोई ऐसी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और आपको अच्छा लगता है कि ये बहुत अच्छी तरह से काम कर रही है तो आप मुझे सजेशन दीजिए, मैं उसे स्टडी करके इसे एक वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है फ्रॉम चांद अली। उसका क्वेश्चन ये है कि आईफोन 6 में वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं कि नहीं, यानी जनरली कोई भी आईफोन के अंदर वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं कि नहीं। तो ऑफिशियली iOS के अंदर तो ऐसा कोई सेटिंग वगैरह दिया गया नहीं है कि जिसके थ्रू आप अपने आईफोन के अंदर जैसे म्यूज़िक रिंगटोन लगाते हैं वैसे ही वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं, क्योंकि अभी तक तो मेरे ध्यान में ऐसा कोई आया नहीं है। अगर हाँ, आईफोन को अगर हम जेल ब्रेक करें तो उसमें कुछ एप्लीकेशन वगैरह ऐसी होती है उसके थ्रू आप वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप अपने आईफोन को जेल ब्रेक करें। तो अगर आप व्यूवर्स में से किसी को पता है कि ऑफिशियली एप्पल के स्टोर पे ऐसी कोई एप्लीकेशन हो जिसके थ्रू हम आईफोन के अंदर वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हैं तो मुझे बताइए, मैं उसे स्टडी करके वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। लेकिन अभी तक तो मेरे ध्यान में कोई ऐसी एप्पल की ऑफिशियल एप्लीकेशन या तो फिर ऐसा कोई सेटिंग नहीं है जिसमें हम एज ए रिंगटोन वीडियो सेट कर सकें। क्वेश्चन जो है वो है फ्रॉम श्यामजी मिश्रा। उसका क्वेश्चन ये है कि उसके पास आईफोन 6s प्लस है और जब वो सोने जाते हैं उससे पहले वो चार्ज पे रख देते हैं और पूरी रात उसे चार्जर लगा रहता है, यानी पूरी रात भर वो चार्जिंग होता रहता है, उसमें कोई प्रॉब्लम होता है कि नहीं। तो जनरली आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि आप अपने आईफोन को या तो फिर आईपैड कोई भी मोबाइल डिवाइस को चार्जिंग पे रखते हैं तो आपको चेक करना है कि जब भी आपका फ़ोन वगैरह चार्ज हो जाता है, यानी चार्जिंग 100% हो जाता है, उसकी 5 मिनट्स के बाद आप चेक कीजिए, लगाए वायर और केबल चार्जर पावर ऑन ही रखिए और आप चेक कीजिए कि चार्जर है उसका टेम्परेचर कितना है, यानी वो गर्म, जब भी चार्ज होता है तो गर्म होता है, लेकिन जब चार्जिंग 100% हो जाता है तो वो टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है, यानी गर्म पूरा मिट जाता है। तो आप उसका मतलब ये है कि आपका जो चार्जर या केबल वगैरह है आपने जो यूज़ किया वो ऑटो कट ऑफ सपोर्ट करता है, यानी जैसे ही फ़ोन चार्ज हो गया तो वो ऑटोमेटिकली पावर अंदर से कट हो जाता है, यानी आगे पावर नहीं भेजता रहता है। तो वो सिचुएशन में थोड़ा सेफ है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप अपने आईफोन को चार्जिंग हो जाने के बाद भी उसे चार्जर लगा के रखिए। लेकिन अगर आप एप्पल का ओरिजिनल चार्जर और ओरिजिनल केबल यूज़ करते हैं तो कुछ हद तक सेफ है, क्योंकि जनरली उसमें क्या होता है, ओरिजिनल जो एसेसरीज वगैरह होती है वो थोड़ी कॉस्टली होती है, लेकिन उसके अंदर ऐसे फीचर्स होते हैं ऑटो पावर कट ऑफ, यानी आपने चार्जर लगा रखा है 100% बैटरी हो गई, बाद में इंटरनली चार्जर में से वो पावर कट हो जाएगा तो आप चार्जर को टच भी करेंगे तो पता चल जाएगा कि पूरा ठंडा ही होगा, यानी चार्जिंग बाद में जा नहीं रहा 100% के बाद, तो वो थोड़ा सेफ है, क्योंकि 100% होने के बाद वो कट ऑफ कर देता है तो आपका जो फ़ोन है वो बैटरी चार्ज होती ही नहीं रहती। तो ये सिचुएशन में सेफ है। लेकिन आप कुछ थर्ड पार्टी कंपनी का चार्जर यूज़ करते हैं उसमें ऑटो कट ऑफ या तो फिर ऐसा ऑटोमेटिक जो पावर सेंसिंग का जो फीचर्स वगैरह नहीं है, तो वो सिचुएशन में वो आपकी बैटरी को पावर पुश करता ही रहेगा, क्योंकि अंदर से सिग्नल आएगा कि अब बैटरी चार्ज हो गई है, लेकिन फिर भी चार्जर में से पावर कट नहीं होगा, तो वो बैटरी के लिए ज़्यादा सेफ नहीं है। और लॉन्ग टर्म के अंदर जो बैटरी स्वॉलन का प्रॉब्लम आता है, बैटरी फूल जाती है, पिलो की तरह हो जाती है, वो प्रॉब्लम शायद आ सकता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप चार्जिंग पे जब रखते हैं तो जनरली कुछ ऐसे टाइम पे रखिए कि आपके ध्यान में रहे, आपके ऑब्जर्वेशन में रहे, और जैसे ही चार्जिंग खत्म हो जाते तो आप उसे निकाल दीजिए। आप उसे अर्ली मॉर्निंग में भी रख सकते हैं, क्योंकि जनरली अगर आप चाहें तो पता होता है कि 2-3 घंटे हो गए चार्जिंग में, अर्ली मॉर्निंग जब आप वेकअप उठते हैं उस टाइम पे चार्जिंग पे लगा दीजिए। जब भी आप सारी एक्टिविटी खत्म करते हैं, ऑफिस का टाइम वगैरह होता है, तो उस टाइम पे 2-3 घंटे में जनरली वो चार्ज हो जाता है। और जो ज़्यादा सेफ है
जो पूरी रात उसे चार्जिंग में रखने के बदले बेटर है कि आपके ऑब्जर्वेशन में चार्जर है वो ज़्यादा सेफ रहे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपके पास कोई ऐसे क्वेश्चन है तो मुझे इस वीडियो के थ्रू क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं उसे आंसर देने की कोशिश करूँगा। और अगर आपने पुश नोटिफिकेशन के लिए रजिस्टर नहीं किया है तो चैनल में जो बेल का बटन है उसे भी टैप कर दीजिए। तो जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा आपके डिवाइस में तुरंत उसका पुश नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप मेरा नया वीडियो देख पाएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।